तो हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं करने वाला हूँ ओनली पिस्टल चैलेंज। ये मेरी दूसरी वीडियो है। ये इसमें सिर्फ मैं पिस्टल यूज़ करूँगा। देखिए, पिस्टल अब मैं यूज़ करूँगा सिर्फ। आगे जाता हूँ, अब क्या करना है देखते हैं। सामने आ गया और पिस्टल से मेजर असिस्ट हुआ है। किल कंफर्म कर लिया। और ये पिस्टल से पहला किल। ये दोनों कहीं घूम रहे हैं और मैंने असिस्ट हुआ है। बाबा रिलोड करनी पड़ती है। और पिस्टल से नॉर्मल से दो किल हो गए। ओह, और 2 किल इकट्ठे पिस्टल से। इसको मार डाला। पीछे देखो, पीछे। और ये 2 किल कर दिए हैं। एक और आया, एक और किल। बढ़िया खिलाया था पिस्टल, जैसा मैंने सोचा था वैसा नहीं हो रहा। बढ़िया है। ओह, एक और किल का पिस्टल से। और रिलोड करने में टाइम लिया और भाग रहा है। ओह, मेरी असिस्ट। और एक और किल पिस्टल से। एक और किल और उसके साथ एक और किल पिस्टल से। ये क्या हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ। और ये एक और किल। ओह, इस गन को बार-बार मारी जा रहा है। वो तो मेरे को गलत, मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि पिस्टल चैलेंज है। एक और आया सामने। ओह, फिर वही गन वाला ही था। एक और किल हो गया, एक और किल हो गया, एक और किल हो गया। आगे जा रहा हूँ लेकिन कोई दिख तो रहा नहीं है। और सामने आया और किल हो गया। और एक और आ रहा है भागते भागते। ये कहाँ जाएगा? अंदर चला जाता हूँ, देखता हूँ को जाएगा। ओह, विक्ट्री 40-17। अब देखता हूँ कि मेरे किल्स कितने हुए हैं। और 5 किल कैम भी रह गया है। AK-47 से हुआ है। पीछे से मारा है, बढ़िया है। देखता हूँ कि मेरा स्कोर क्या है। 3960 है मेरा स्कोर। लेवल अप हो गया। तो दोस्तों, देखते हैं कि मेरे कितने किल हुए हैं। मैंने करे हैं 18 किल्स पिस्टल से। बढ़िया स्कोर है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हिट दैट बेल आइकन। तो नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको आती रहेगी।